क्या तुम भी एक वीडियो एडिटर हो लेकिन तुम्हें पता नहीं कि साउंड इफेक्ट्स लाते कहाँ से? तो ओके, मैं उसी का एक सॉल्यूशन लाया हूँ। तो तुमको मैं ऐसी एक वेबसाइट देने वाला हूँ जहाँ से तुम ट्रेंडिंग साउंड इफेक्ट्स डाउनलोड कर पाओ। तो माई इंस्टेंट वेबसाइट पे आ जाना है। यहाँ पे तुम्हें ट्रेंडिंग साउंड इफेक्ट्स दिखेंगे। तुमको जो साउंड इफेक्ट पसंद है उसकी लिंक के ऊपर क्लिक करना, फिर नीचे डाउनलोड नाम का ऑप्शन दिख रहा होगा, वहाँ से तुम डाउनलोड कर पाओगे।